प्रणाम दोस्तों। मैं मीना चौधरी और मैं आप लोगों से अब मेरे द्वारा रचित एक कविता साझा करना चाहती हूँ। और ये कविता मैं अपनी एक पुरानी डायरी पढ़ रही थी जिसमें मुझे मिली, और मैंने जब इस कविता को पढ़ा तो मुझे लगा कि मैंने इसे रिकॉर्ड करने का मन बनाया। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरी कविता का नाम है एक आवाज़ आई, चलो कलम उठाओ और कुछ लिख दो। ये कविता का नाम है। और अब हम कविता शुरू करते हैं। एक आवाज़ आई, चलो कलम उठाओ और कुछ लिख दो। एक आवाज़ आई, चलो कलम उठाओ और कुछ लिख दो। हंसकर दिल ने कहा, अभी जो लिखोगी वो लिखा मिलेगा। अभी जो लिखोगी वो लिखा मिलेगा किसी पन्ने पर किसी और की कलम से। हंसकर दिल से आवाज़ आई, अभी जो लिखोगी वो लिखा मिलेगा किसी पन्ने पर किसी और की कलम से। फिर भी एक आवाज़ आई, चलो कलम उठाओ और कुछ लिख दो। मैंने कहा जो भी लिखना चाहती हूँ वो लिखा जा चुका है। फिर भी वो आवाज़ आती रही, चलो कलम उठाओ और कुछ लिख दो। ढूंढ रही हूँ वो चंद खास, बहुत खास शब्द जो इस जज्बात को, जो इस लम्हे में मेरे जहन में है, उसे बयां कर पाएँ। ढूंढ रही हूँ वो चंद खास, बहुत खास शब्द जो इस जज्बात को, जो इस लम्हे में मेरे जहन में है, उसे बयां कर पाएँ। कोशिश नाकामयाब रही, कोशिश नाकामयाब रही, ऐसे शब्द मिले नहीं। चलो और आगे चलते हैं, शब्दों की दुनिया में शायद आनंद से परिपूर्ण कुछ मिल ही जाए। चलो और आगे चलते हैं, शब्दों की दुनिया में शायद आनंद से परिपूर्ण कुछ मिल ही जाए। फिर भी वो आवाज़ आती रही, चलो कलम उठाओ और कुछ लिख दो। तुम लिख दो उस अनंत गगन की बात जो तुम्हारे भीतर है। वो सागर जिसकी कभी तुम लहर थी, आज उसमें मिटकर उसी में सागर हो गई हो। तुम लिख दो उस अनंत गगन की बात जो तुम्हारे भीतर है। वो सागर जिसकी कभी तुम लहर थी, आज उसमें मिटकर उसी में सागर हो गई हो। लिख दो वो दिल के आशियाने के भीतर छिपी वो बात जो पढ़ नहीं पाया ये तुमसे बेखबर संसार। लिख दो वो दिल के आशियाने के भीतर छिपी वो बात जो पढ़ नहीं पाया ये तुमसे बेखबर संसार। जिसे छिपाया था कभी बयां न होने दिया आँख से, जिसे छिपाया था कभी बयां न होने दिया आँख से, कभी लफ्ज़ से तो कभी भाव से। छुपाना सीख लिया था, छुपाना सीख लिया था तुमने अनंत कलाओं से, बस वही सब लिख दो। एक आवाज़ आई, चलो कलम उठाओ और कुछ लिख दो। धन्यवाद मेरी कविता को पूरा सुनने के लिए।